दोस्तों, मैं हूं आयुर्वेदिक डॉक्टर मुकुल शर्मा। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए सबसे बढ़िया काढ़ा क्या है जिसमें आपकी खांसी, जुकाम, बुखार ये सब ठीक रहेंगे और आप अपने परिवार के हर सदस्य को इसको पिला सकते हैं, चाहे बच्चा हो या बूढ़ा हो, सब इसको ले सकते हैं। और ये इसमें जो भी मैं प्रोडक्ट बताऊंगा वो आराम से हर घर में मिल जाएगा। कुछ नहीं मिलेगा वो आप मार्केट से खरीद लेना, ठीक है। तो प्लीज इस वीडियो को अंत तक देखिए, अच्छी लगे तो अपने रिश्तेदारों तक, अपने जितने भाई बंधुओं तक शेयर जरूर कीजिएगा कि आज महामारी बहुत फैल चुकी है, हर इंसान को अपनी इम्यूनिटी बढ़ानी जरूरी है। और इंसान इतना आलसी हो चुका है कि उसको आसानी से अपनी इम्यूनिटी बढ़ानी है, तो वो आसानी ही चीजें मैं आज आपको बताऊंगा जो आप आराम से बढ़ा सकते हो। एक काढ़ा बनवाऊंगा आपसे, नॉर्मली घर में वो चीजें होंगी, ठीक है। सबसे पहली चीज मैं बताने जा रहा हूं अदरक। आपको अदरक लेनी है काढ़ा बनाने के लिए। अगर मैं ये काढ़ा बनवा रहा हूं 5 बंदों के हिसाब से, 5 बंदे बनाने का अगर आपको काढ़ा बनाना है तो ये बहुत होगा जी। इसमें आपको 20 ग्राम अदरक लेनी है, 10 से 10 पत्ते तुलसी के लेने हैं। ये 5 बंदों का काढ़ा है, इसमें ध्यान से सुनते रहिएगा। 10 तुलसी के पत्ते, 20 ग्राम अदरक, मैं उस साइड में भी है। याद रखिएगा तुलसी के पत्ते कूटने नहीं है, सीधे आपको डालने हैं जब पानी में बॉयल होगे तब। और 10 से 20 ग्राम आपको गिलोय की, अगर आपको जड़ मिल जाती गिलोय की, आपको जो बेल होती है उसका तना मिल जाता है तो बढ़िया है, नहीं तो आप वटिया भी ला सकते हो, बाहर से पाउडर भी ले सकते हो गिलोय का मार्केट से लेके। ये भी आप 20 ग्राम डाल सकते हो। 20 ग्राम गिलोय, 20 ग्राम अदरक और 10 पत्ते आपको लेने हैं तुलसी के। 10 ही काली मिर्च लेनी है आपको, जो कि आराम से हर घर में मिलती है काली मिर्च। अगर इसमें आप 2 चम्मच यानी कि 40 ग्राम आप अश्वगंधा भी मिला सकते हो काढ़े में तो बहुत बढ़िया रहेगा। ये सारी चीजें आपको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेनी, कूट लेनी बारीकी से, तुलसी के पत्तों को छोड़कर। तुलसी के पत्ते आपको नहीं कूटने हैं। तुलसी के पत्ते जब आप 1 लीटर पानी उबालोगे उसमें ही डालने हैं। 1 लीटर पानी में सारा मिश्रण आपको मिक्स करके उबालना है। अब ये पानी में कम से कम भी 250 ml उड़ जाए, यानी कि 750 ml बचे, तब आपको ये पानी रखना है। बचा हुआ पानी छानकर आपको पूरे फैमिली के 5 बंदों को, ये 5 बंदों के हिसाब से मैंने बनवाया है, आपको इसके ज्यादा आप बना सकते हो। आपको कुछ समझ नहीं आए तो वीडियो वापस देख लीजिएगा, क्योंकि मैंने हर चीज आपको वीडियो में लिख कर बताई भी है, जिसे आपको आसानी से समझ में आई रहे। वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों तक पहुंचाना। ये बहुत अच्छी पौष्टिक चीजें मैंने बताई है। आप जो बीमारियां फैल रही हैं, जो जुकाम खांसी फैल रही है, बुखार हो रहा है, किसी को बदन दर्द, कमर दर्द, ये जितना भी अभी जो बीमारियों की वजह से आपके शरीर में फील हो रहा है वो सब इसमें आपको दूर हो जाएंगे। कोई शंका नहीं रहेगी, शरीर में इम्यूनिटी बूस्ट होती रहेगी। तो प्लीज वीडियो को देखिए, लोगों तक शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।